फ्रेंड्स, वेलकम टू डेली टिप्स। डेली टिप्स में आज हम बनाने जा रहे हैं गुलाब जामुन। तो इसके लिए हमें जो चीज़ें चाहिए आप नोट कर लीजिए। यहाँ लिए ब्रेड के 7 स्लाइस लिए और साइड किनारे काट लिए। चीनी ली 1 टीस्पून, घी लिया 1 टीस्पून, इलायची पाउडर लिया 1 पिंच, दूध लिया हस्बे ज़रूरत गूंदने के लिए और बादाम लिए गार्निश के लिए। तो ये इंग्रेडिएंट्स है, हम इसे बनाएंगे गुलाब जामुन। तो इससे लिए हमें शीरा भी चाहिए। शीरे के लिए हमें लिया है 1 कप चीनी, 1 कप पानी और इलायची पाउडर 1 पिंच। सब बनाने से पहले फ्रेंड्स मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नीचे दिए हुए बेल के निशान को ज़रूर दबाइए ताकि आपको डेली की टिप्स और रेसिपीज़ आसानी से मिल सके। तो हम सबसे पहले करते हैं ब्रेड के छोटे छोटे पीसेस। एक बाउल में सारी ब्रेड के छोटे छोटे पीसेस कर दिए। फिर अब हम इसमें डालते हैं चीनी, 1 पिंच इलायची पाउडर और घी डाल देते हैं। और थोड़ा थोड़ा दूध करके डालेंगे और गूंद लेंगे। अच्छी तरह से इसको गूंदना है ताकि इसमें कोई भी गुठली ना रहे और अच्छी तरह से इसको गूंद लेंगे। इतना ख्याल है कि इसमें कोई भी गुठली ना रहे। ये इस तरह से बिल्कुल अच्छी तरह से गूंदा हुआ होना चाहिए। तब हम इसके गुलाब जामुन बनाते हैं, यानी छोटे छोटे पेड़े बना लेते हैं। आप चाहे तो गोल बना लें, चाहे लंबे बना लें। तो मैं यहाँ पे थोड़े से लंबाई में बनाऊंगी। ये मैंने आपको एक बना के दिखाया गोल में। अब हम इससे लंबे वाले बनाऊंगी। जो भी शेप आपको अच्छी लगती हो आप वो बना लीजिए। इसलिए मुझे अच्छी लगती है लंबी वाली शेप, तो इसलिए मैं लंबी बनाऊंगी। इसी तरह से सारे बना लेंगे। ये देखें, ये बिल्कुल अच्छी सी शेप बन गई। अब इसी तरह से मैं सारे लंबाई में बना लूँगी। तो जी फ्रेंड्स, ये सब बन चुके हैं। अब हम फ्राई करते हैं। एक साइड पे मैंने ऑयल गर्म होने रख दिया और दूसरी साइड पे हम शीरा बनाते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले मैं डालती हूँ चीनी और साथ ही हम डाल देते हैं पानी। इसको मिक्स कर लें और फिर 1 चुटकी इलायची पाउडर डाल दें और इसको पकने के लिए रख दें। दूसरी साइड पे ऑयल गर्म हो चुका है। ऑयल बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, मीडियम आंच पे गर्म कीजिए ताकि ये अच्छी तरह से अंदर तक पक जाए। और इसमें भी ये गुलाब जामुन डाल देंगे और आपका फेवरेट कलर आने पर इसको निकाल लें। ये देखिए कितनी अच्छी तरह से फ्राई हो चुके हैं। अब मैं इसको निकाल लेती हूँ। और फ्रेंड्स, इसको गरम गरम ही शीरे में डालेंगे, ठंडा होने पे नहीं डालेंगे। अगर ठंडा होने पे डालेंगे तो ये अंदर तक शीरा नहीं जाएगा। इसलिए इसको गरम गरम ही शीरे में डालेंगे और फिर आधे घंटे तक इसमें डिप रहने दें और आधे घंटे के बाद निकाल लें और बादाम डालकर गार्निश करें और मज़े से खाइए। बहुत अच्छी और आसान सी रेसिपी, आप ज़रूर ट्राई कीजिए। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल के निशान को दबाइए। अपना रखिए बहुत सा ख्याल। फिर मिलेंगे एक नया रेसिपी के साथ। बाय, टेक केयर।